ईडी, सीबीआई इनकम टैक्स सारे के सारे विपक्ष के नेताओं के पीछे पड़े रहते हैं ईडी सीबीआई इनकम टैक्स डिपार्टमेंटलू प्रतिपक्ष नायक अंदर पैन के बढ़ने जी मगर तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर के खिलाफ कोई केस नहीं है खाली तेलंगा मुख्यमंत्री केसीआर पर बीजेपी वालों ये केस में बैठे एमआईएम के नेताओं के खिलाफ कोई केस नहीं है एमआईएम नायक ये केस सिर्फ विपक्ष पर आक्रमण होता है केवल हम प्रतिपक्ष नायक रु केस नरेंद्र मोदी जी अपने लोगों पे कभी आक्रमण नहीं करते हैं नरेंद्र मोदी तन सों मन केस अंदमे केसीआर ओवैसी पै केस, केस ले वो आप आपके चीफ मिनिस्टर को और एमआईएमएम को अपना मानते हैं इसलिए इन लोगों पे कोई भी केस नहीं है नरेंद्र मोदी गार मुख्यमंत्री केसीआर असउुद्दीन ओवैसी तन मन का भावस्ताबी वाले केसले भ्रष्टाचार के सब रिकॉर्ड तोड़ दिए मगर ईडी सीबीआई इनकम टैक्स कोई केस नहीं इकड़ प्रभुत् कुरक कुरकोना ईडी सीबीआई आईटी येमी केसल बोलंगा आज मैं सोनिया जी का भाषण देख रहा था रोज नोनिया गांधी गारी स्वीच इंटुन और मैं सोच रहा था जो सोनिया जी कहती हैं वो कर डालती हैं जो सोनिया जी कहती है सोनिया गांधी करो ये मात सब परिसरी का मात निलबेट कुंटारू चाहे कुछ भी हो जाए जोरों से नहीं बोलती है मगर एक बार उन्होंने बात कह दी तो फिर वो करके दिखा देती है ये मिशन की ना यंत नस्त होना सोनिया गांधी गार इच ने निब्कूं दो हजार चार में उन्होंने आपसे कहा था कि तेलंगाना के बारे में कांग्रेस पार्टी सोचेगी रु वे पन्न लोनिया गांधी तेलंगाना प्रत्येक राष्ट्र विषय में आलोचन चस्मन ची हामी इच्छारू और एक बार उन्होंने कह दिया तो फिर करके दिखा दिया इच्छा की सोनिया गांधी गार प्रत्येक तेलंगाना राष्ट्र एर्पा और आपका जो सपना था तेलंगाना स्टेट का सपना जिसके लिए आपने खून पसीना कुर्बानी दी थी उस सपने को सोनिया जी ने आपके साथ मिलकर पूरा किया मी कलाकांक्षा मी प्रत्येक तेलंगण राष्ट्र कावाल आकांक्ष सोनिया गांधी गार ప్రతి ఏ తెలంగాణ రాష్ట్రం ఏర్పాటు చేసి మీ ఆకాంక్షను మికరం నెరవేర్చారు బిఆర్ఎస్ కో हम बीजेपी रिश्तेदार समिति कहते हैं बीजेपी ने बीआरएस ने बीजेपी रिश्तेदार समिति ಅನ್ನು మనం పిలుస్తున్నాం پوراగా پورا ఫైదా चीफ मिनिस्टर के परिवार को मिलता है ఇక్కడ మొత్తం అన్ని లాభాలు కూడా అన్ని బెనిఫిట్స్ కూడా मुख्यमंत्री कुटुंबा के ही हमने तेलंगाना को स्टेट होड केसीआर के फायदे के लिए नहीं दिया था मेमू तेलंगाना राष्ट्र केसीआर की कुटंब लाभों को सब ले केसीआर जी के परिवार के फायदे के लिए नहीं दिया था केसीआर कुटुंब लाभालू हमने तेलंगाना को स्टेट होड तेलंगाना के गरीबों के लिए किसानों के लिए माताओं के लिए किस मजदूरों के लिए दिया था तेलंगाना राष्ट्र मैं एर्पाट ची तेलंगाना रसम पेदवर कोसम बलहीन वर्ग कोसम महिला रैतल कोसम तेलंगाना राष्ट्र एर्पाट च और पिछले नौ सालों में तेलंगाना के गरीब लोगों को किसानों को मजदूरों को छोटे दुकानदारों को మహిళకు ఫైదా నీ పహచా గత తొమ్మిదిన్నర ఏళ్ళలో బీఆర్ఎస్ పరిపాలనలో తెలంగాణలో బీదవారికి రైతులకి చిన్న వ్యాపారులకి దళితులకి మైనారిటీలకి ఎవరికి లాభం జరగలేదు హమ్ పహే ఆప్ తెలంగాణకి స్టేట్ హుడ్కి గ్యారంటీ దీ హ మేము తెలంగాణ రాష్ట్రం ఇస్తామని గ్యారంటీ ఇచ్చినము और जो हमने कहा जो सोनिया जी ने कहा था वो कांग्रेस पार्टी ने आपके साथ मिलकर पूरा किया तेलंगाना राष्ट्र गारंटी इच्छी तेलंगाना राष्ट्र एयरपोर्ट से सिंधी कांग्रेस पार्टी सौ दिन के अंदर बीआरएस की सरकार यहां से हट जाएगी अति कुछ समय लो, बीआरएस इक्की तलबी बुटबर्त दी इसको कोई नहीं रोक सकता यवरु आपलेरु चाहे बीजेपी चाहे चाहे एमआईएम चाहे चाहे बीआरएस चाहे ये सरकार बदलेगी बदलेगी प्रभुत्व मारबोन बीजेपी एमआईएम एं रक्षा के बीआरएस प्रभुत्व मारबोदी प्रजो चलो मान चुनाव हमने एक गारंटी पहले दी थी आपके साथ एक सपना देखा था अब आपको चे और ఛే देना चाहते हैं మేము తెలంగాణ గ్యారంటీ ఇచ్చి ప్రత్యేక తెలంగాణ రాష్ట్రం ఇచ్చినము ఈ రోజు ఆరు ఆరు గ్యారంటీలు ఆరు హామీలు మీకు ఇవ్వబోతున్నాము సబ్సే పేలే ఇందిరమ్మ ఇండ్లు ముందుగా ఇందిరమ్మ ఇండ్లు గర్కే కన్స్ట్రక్షన్ కే पांच लाख रुपए उन परिवारों को जिनके पास घर नहीं है इल्लू लेनी वाल अंदर की अन्य कुटुंबाल गुड़ा आई लक्षण रुपए लेव पौतुल और 250 स्क्वायर स्क्वेयर फुट का घर तेलंगाना के जो मूवमेंट में लोग लड़े थे उनके लिए इन रुड वेला रुंड गजालो लंगाना राष्ट्र कोराटम चाड़की तेलंगाना, तेलंगाना उद्यमकार तेलंगाना में जो भी लोग हैं शायद आप टीवी पे इसको देख रहे हो तेलंगाना में जो भी लोग हैं जिनके पास घर नहीं है आप अच्छी तरह सुनिए जैसे ही हमारी सरकार आएगी आपके सिर के ऊपर एक छत आ जाएगी तेलंगाना राष्ट्र में इंड लेने वाले अंदर की తెలంగాణలో కాంగ్రెస్ ప్రభుత్వం రాగానే అందరికీ ఇళ్లు మంజూరు చేయబోతున్నాము ఓర్ జన్ లోగోనే స్టేట్ కేడాకో దో సో పచాస్ స్క్వేర్ యార్డ్ కర మిలేగా ఎవరైతే తెలంగాణ రాష్ట్రం కోసం పోరాడారో తెలంగాణ ఉద్యమకారులకి రెండు వేల రెండు వందల యాభై గజాల భూమి ఇల్లు ఇవ్వబోతున్నామని చెప్పి మనం చేస్తున్నాను दूसरा वादा महालक्ष्मी जो सोनिया जी ने अनाउंस किया రెండోది మహాలక్ష్మి పతకం సోనియా గాంధీ గారు ప్రకటించాలని నేను మనవి చేస్తున్నాను हर महीने महिलाओं के लिए 2500 रुपए प्रति मेला प्रति महिलाకు నెలకి 2500 రూపాయలు ఇవ్వబోతున్నాము